गाइस आज मैं बहुत सैड हूँ, टेंशन में हूँ, समझ में नहीं आ रहा क्या करूँ। चलो ये बात मैं अपने बेस्ट फ्रेंड को बताता हूँ। जैन भाई अरे अरे क्या हो गया राउडी भाई, ठीक तो है ना? ठीक रहता तो ऐसे रोता क्या? तो हुआ क्या है? अच्छा समझ गया, तूने कुत्ता को काट लिया था। देखो देखो कितने बड़े बड़े कुत्तों से भी बड़े जानवर आ चुके हैं हमारे गेम में। यार कुत्ता नहीं, तो तूने पागल कुत्ता को काटा था? अरे नहीं। अब मुझे एक इम्पोर्टेंट बात बताने दे। गाइस मुझे एक एप्लीकेशन के बारे में पता चला जो मुझे सिर्फ स्पिन करने के बदले बहुत सारे पैसे दे रहा था। आपको प्ले स्टोर पे जाकर सर्च करना है रियल बोनस। यहाँ पर आपको साइन अप करते ही 50 रुपीज का बोनस मिल जाएगा। वो मेरे अकाउंट में भी आ गया एंड फिर मैंने अपने जीते हुए पैसों को विड्रॉल किया। आप भी जाके डाउनलोड करो, लिंक कमेंट में पिन है। यार मुस्कान से मेरी बनती नहीं है, बिल्कुल ब्रेकअप सी हो गई है। तो कोई अच्छी खासी लड़की दिला दो यार। क्या यार राउडी भाई, ये सब के चक्कर में मत पड़ो। दोनों का अबे हटा यार, ये सब सीधे सीधे बोल दिलाएगा कि नहीं? अरे बहुत लड़के हैं, दिला दूंगा। और तुम्हें पता है ना, लड़कियों को वही लड़के पसंद आते हैं जो उन पे खर्चा करता है। क्या क्या उन पे खर्चा करना पड़ेगा? हाँ और क्या। अबे हटा, मैं तो अपना खुद का खर्चा निकालने के लिए लड़की ढूंढ रहा हूँ और मौका मिलने पे उसका 20-30 हजार का स्कैम कर लूँ। ऐसा अमीर लड़की दिलाओ मुझे।